हाय फ्रेंड, नमस्कार। आप सभी का हमारे न्यू वीडियो पे स्वागत है। आइए, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक कीबोर्ड का, जो कि है ये कीबोर्ड है एम स्टूडियो मॉडल नंबर MS41। ये देखिए, को दिखा रहे हैं, देखिए एम स्टूडियो MS41 कीबोर्ड। देखते हैं कैसा है अंदर में, लोग देख के बताते हैं। आप लोग वीडियो में बने रहिए, आपको पूरा अनबॉक्सिंग देख लीजिए कैसा है कीबोर्ड। अगर कोई नया लोग हैं, ख़रीदना चाहते हैं कम प्राइस में, इसका मार्केट में हमको पड़ा है 4000 रुपया। 4000 में ये आपको मिल जाएगा। ऑफलाइन लिए हैं, वहाँ पर एक बार देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर आप लोग को दिखा रहे हैं। देखिए कैसा है कीबोर्ड। चलिए फटाफट इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। इसके अंदर में आपको मिलता है, ये देखिए, ये है फाइनली कीबोर्ड। इसको साइड में रखते हैं। इसके साथ यूजर मैनुअल मिलता है। अब इसको भी साइड रखते हैं, कीबोर्ड दिखाते हैं। देखिए, ये हो गया आपका कीबोर्ड, देख सकते हैं बढ़िया से। देखिए कीबोर्ड, आप इसको हाथ में लेके भी ऐसा बजा सकते हैं। देखिए इसमें क्या क्या फीचर दिया, कौन कौन सा टोन दिया हुआ है, उसको हम लोग चेक करते हैं। इसको टोन को चेक करने के लिए बैटरी लिए हैं। इसको बैटरी पहले लगाते हैं। टोन को चेक करने के लिए पहले बैटरी इसमें लगा लेते हैं, इसके बाद चेक करते हैं। अकेले हैं, वीडियो हम खुद बना रहे हैं तो थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है। इसकी बैटरी लगा लेते हैं। इसमें 5 बैटरी लगता है, पेंसिल बैटरी ये वाला। देखिए इसका ये स्लॉट है, यहाँ पर लगता है। इसको खोलिए और बैटरी लगाइए, इस तरीके से लगता है। ये लग गया। सबसे पहले बाय डिफ़ॉल्ट पियानो रहता है। इसके बाद इसके बाद आपको दिखाते हैं। ये देखिए, देखिए यहाँ पर सारा फीचर दिखा हुआ है, जो मेन इसका टोन है। जैसे कि पाइप ऑर्गन हो गया, 06 में दिया हुआ है। 06 में देखिए, ये देखिए, ये पाइप ऑर्गन हो गया। ब्रास दिया हुआ 07 में, और 2 वेरिएशन में है। 99 में भी एक तो पाइप ऑर्गन है। एम स्टूडियो है लिखा हुआ है इसमें। देखिए इसका टोन है। बाकी इसको छोटा मोटा प्रोग्राम जैसे कि ट्रॉली वगैरह में होता है, वहाँ पर इसको इस्तेमाल किया जाता है। आप सीखने के लिए भी इसको ले सकते हैं। कम बजट का है, ज़्यादा आपके पास बजट नहीं होगा बहुत लोगों के पास, तो वो छोटा ये मिनी कीबोर्ड से आप सीखना शुरुआत कर सकते हैं। तो देखिए और आगे बताते हैं। देखिए इसमें बेंजू भी है 95 में। देखिए बेंजू का टोन सुन लीजिए। ये हो गया बेंजो का टोन। फिर एकॉर्डियन है 21 में। एकॉर्डियन चेक कर लेते हैं। इसका साउंड देखते हैं कितना साउंड है इसमें, साउंडफुल। ये हो गया आपका एकॉर्डियन। इसके बाद हारमोनियम है
118 में, नहीं ये नहीं, ये हो गया हारमोनियम। इस टाइप का अगर आप छोटा सा कीबोर्ड लेना चाहते हैं तो ये आप ले सकते हैं। बहुत अच्छा कीबोर्ड है, देख लीजिए, बहुत अच्छा कीबोर्ड है। पर्सनली हमको अच्छा ही लगा इसका टोन सब। यह है कीबोर्ड। आप अगर कम बजट का अगर लेना चाहते हैं तो आप इस कीबोर्ड को आराम से ले सकते हैं। अब इसको हमने लिए हैं, हम सोच रहे हैं कोई अगर कहीं छोटा मोटा अगर होता है तो वहाँ पर हम बजाएंगे, कहीं लेके जा सकते हैं इसको। जहाँ अगर ले जाना चाहेंगे तो छोटा सा बैग में अट जाएगा, आराम से कंधा में लेके जा सकते हैं, या फिर बैग में भी इसको थोड़ा लेके कैरी कर सकते हैं। इसलिए बहुत अच्छा कीबोर्ड है, और अगर आप लोग जो अगर लेना चाहते हैं तो इसको ख़रीद सकते हैं। चलिए, आज का अनबॉक्सिंग वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, फिर मिलते हैं।